आलरेन छोटू सिंगर वैक्सीन को माय लगे नगल हे कना और पंजल दरे कना को दो दिन हा बनता वैक्सीन को माय चला उतार कना बाते का तो हे कते तो ओडा वैक्सीन को माय दो पे अकाल का वैक्सीन को माय कना आलरेन डांसर साइड वाला My life yang dari apa nih? Ini channel subscribe. Oh, vaksin lah penyelesai. Lagi, छोटू का वैक्सीन को करण कुछ बोलो रे नते रे नई हो वैक्सीन को मार के आधार कार्ड तो और ये तिके सठी तो तिंगु कना तो ये अड़ी का यार नेल कदा पे या तो वैक्सीन को माया ना युद्ध पे अकाल खाई वैक्सीन को माया अकाल का कुमाय कना नुई मिटे नुई डायरेक्टर वैक्सीन तो हता ठीक है तले चलो गया हाय हाय भाई हाय लेखपा भी जाबाई ना अने है ना अने तर कितना दिन बड़ा पे वैक्सीन का हता पड़ा का सब जतो को बुया तो वैक्सीन आता तो को पंचा लगे मैं उदू पे हां ये तो है वैक्सीन आता तो ए हां कितना नंबर है मन सरे आपने आता को का तो हेमंत सरंग में बना सब पैसा नाम गेम खा गया राशन कार्ड मिला है मेरा छोटू सिंगर जी तो से कमाई लगे ana singko खड़ा थे पहले बता से बांग बे मां खा ले गया बे नेल बढ़िया देते मी दम को मा दिया और हां उम्र सारी सिल्का तो दे सिल्का पर थोड़ा सा खाली सिकड़ी जल का जब आप हो वैक्सीन आता होगा पे कौन कना कुमो कना गलत कुमाते तो उनका नामो कना नोदो कना आधार कार्ड और नोदो कना उनका वैक्सीन एम बड़ा कमन सरन कार्ड वो कना जिम कते उदु पे कना नोदो अडी की जरूरी कान कना बुया को अच्छा पे एटा कार्ड को मा पे से कुटुम को राशन कार्ड को एम तना पे राशन कार्ड को एम तना पे चावले छटावले सब पैसा तो मुखिया खा गया हम लोग दिला सब मुखिया पैसा राशन कार्ड मिला है बस है मतलब नोटा के बाय बाय